क्या आप भी खर्राटों से परेशान हैं? यदि हाँ, तो मैं आपको कुछ सुझाव शेयर कर रही हूं जो आपको और आपके पार्टनर को अच्छी नींद में मदद करेगा और खर्राटे कम करने में आपकी मदद करेगा। नंबर 1, सीधा नहीं सोएं, करवट लेके सोएं, क्योंकि यह आपके एयरवेज को खुला रखेगा। नंबर 2, सिर ऊंचा करके सोएं। एक एक्स्ट्रा पिलो लगाएं जिससे आपके खर्राटे कम होने में मदद होगी। नंबर 3, अल्कोहल या शराब का सेवन सोने से पहले बिल्कुल ना करें, क्योंकि यह आपकी मांसपेशियों को रिलैक्स करता है और खर्राटे उत्पन्न करता है। नंबर 4, स्पेशल एक्सरसाइजेस जो खर्राटे कम करने में मदद करता है, जीभ की, गले की और आपके जॉस की। अगर आपको अतिरिक्त जानकारी चाहिए खर्राटे कैसे दूर करने हैं तो दिए हुए नंबर पर कॉल कीजिए। धन्यवाद।